आज बना रहे हैं हम चाय। तो देखिए हमने इतना पानी रखा है, पानी में उबाल आ जाएगा जब चाय की पत्ती डालेंगे इसमें। मैं ये वाली चाय की पत्ती यूज करती हूँ ताज़ा, आप लोग कौन सी यूज करते हो? तो देखिए पानी में उबाल आ गया है, तो इसमें हम डालेंगे चाय की पत्ती। चाय की पत्ती हम इतनी डालेंगे, ठीक है, थोड़ी सी और डाल देंगे। अब इससे चाय की पत्ती खदक जाए, उसके बाद डालेंगे अदरक। तो अदरक मैंने ले लिया है, अब मैं किस लूँ इसे। अब अदरक डालेंगे इसमें, अदरक डाल दिया मैंने। दूध डालेंगे, ये देखो एक कटोरी ले ली है दूध की, तो हम दूध डाल देंगे इसमें। अब खदकने के इंतज़ार करेंगे। तो देखिए तो हमने इतनी चीनी ले ली है, तो हम इसमें चीनी डाल देंगे चाय में। चला चीनी डाल दिया है और खदक रही है ये चीनी वाली, तो सही से खदक जाती है तो अच्छी चाय लगती है। मैंने चाय छान ली है, 3 दिन से बारिश हो रही है, तो आप भी पीजिए चाय।